हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल PISNS। आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसे जादुई ड्रिंक के बारे में जिसको पी के आप सर्दियों में बीमार ही नहीं होंगे। ना आप बीमार होंगे और ना ही आपके बच्चे बीमार होंगे। सर्दियों में हम लोगों को सर्दी, खांसी, जुखाम, फीवर, इन चीज़ों की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि हम खांसी की दवाई लेके चुकते हैं, हमें जुखाम हो जाता है। जुखाम से हमें राहत मिलती है तो कुछ टाइम बाद ही फीवर आ जाता है। तो इन सबको से हम बच सकते हैं कैसे? सिर्फ एक ड्रिंक पी के। लेकिन वो ड्रिंक मैं आपको बहुत जल्दी बताऊंगी। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको मेरा जादुई ड्रिंक कैसा लगा। मैं आपको बताऊंगी कि वो मैजिकल ड्रिंक आप कैसे बनाएंगे जिससे कि आप अपने आप को और अपने बच्चे को सर्दी से बचा सकते हैं। देखिए, इसके लिए आप बाजरे का 1 कप आटा लीजिए। आपको पता है बाजरे का आटा बहुत ही गर्म होता है और इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि आपके शरीर के अंदर जाके आपके शरीर को गर्माहट देते हैं और आप सर्दियों में जल्दी से बीमार नहीं होते। तो देखिए, इसके लिए आप 1 कप बाजरे का आटा लीजिए, उसमें करीब करीब 1 से 1.5 गिलास पानी को मिक्स कर लीजिए और उसे अच्छे से मिला लीजिए और फिर उसे गैस पर पकाते रहिए। और पकाने के बाद में आप इसमें एक उबाल ले लीजिए और जब तक उसमें उबाल ना आए तब तक आप अच्छे से उसे चलाते रहे। फिर जब वो ठंडा हो जाए, ठंडा होने के बाद में उसमें थोड़ा सा दूध और चीनी मिला के उसे पी के रात को सो जाइए। तो ये है आपका मैजिकल ड्रिंक। आप ये वाला जादुई ड्रिंक ज़रूर यूज़ करना सर्दियों में, जिससे आप बीमार बिल्कुल भी नहीं होगे। और कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये ड्रिंक कैसा लगा। हाँ, लेकिन जो माएँ फीड कराती हैं बच्चों को, जैसे 3 महीने से छोटा बच्चा है, तो उसको ये ड्रिंक आप मत पिलाना, आप खुद पीना। तो इसका असर बच्चे पे भी होगा, बच्चा भी बीमार नहीं होगा। लेकिन 3 महीने से अगर बच्चा बड़ा है तो आप उसे भी पिला सकते हैं, स्पून के थ्रू पिला सकते हैं, या जैसे भी बच्चा पीता हो आप वैसे पिला सकते हैं। आप ये ड्रिंक रात को सोते टाइम पीना, जिससे इसका असर डबल हो जाता है। देखिए, बाजरे का आटा मैंने इसमें लिया था जो कि बहुत गर्म होता है और आपको सर्दी, खांसी, जुकाम इन सारी चीज़ों से बचाता है। थैंक यू।